वेलकम दोस्तों मेरे YouTube चैनल पर। और देखिए आज हम लोग स्कॉर्पियो का डिस्क पैड चेंज कर, तो देखिए यही गाड़ी है। पकड़ो चाबी लो, पहले शीशा गिरा देना। और देखिए दोस्तों इसका बायां बायां काटो, बायां बायां पूरा काटो। इसका ब्रेक डिस्क देखिए बिल्कुल घिस चुका है। तो इसका ब्रेक पैड हम लोग बदलेंगे, जो कि हम लोग TVS कंपनी का मंगवाए हैं। और आइए बोलते हैं इसका डिस्क पैड। लेकिन इसका डिस्क को चेक किया जाए, थोड़ा सा पेपर लिया, इसे मार दो। गाड़ी बहुत दिन से लगता खड़ा था, पेपर मार दो। इसका डिस्क कटा हुआ नहीं है, तो इसका सिर्फ हम लोग ब्रेक पैड ही चेंज करेंगे। लेकिन क्या पेपर ज़रा से लिया हो तो बटा पेपर मारने के लिए इसमें। और देखिए दोस्तों गाड़ी लगता है 10 दिन से खड़ी थी, तो इसके पैड में दाग आ गया है। और इसको हम लोग पेपर से मार के साफ कर दे रहे हैं, क्योंकि हम लोग नया ब्रेक पैड लगाने जा रहे हैं। तो नया ब्रेक पैड को भी बहुत जल्द खराब कर देगा, इसलिए हम लोग तो पेपर से दबा के मार। स्टीयरिंग काटो, स्टीयरिंग काटो, हाँ काटो काटो, पूरा काटो काटो काटो। बस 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 बस। यहाँ पे अभी नहीं मरा है ठीक से, थोड़ा सा इसको घुमा, बढ़िया से मारो। चलो उस तरफ देखो, उस तरफ भी दाग आ गया है दोस्तों। तो उधर भी घस करके साफ किया जा रहा है। और साफ करने के बाद हम लोग ब्रेक पैड डालेंगे। ब्रेक पैड अभी पूरी तरह ख़त्म नहीं हुआ था, लेकिन समय के अनुसार इसका बदल देना ही ठीक होता है। नहीं तो इसका डिस्क मेरे एक वीडियो में देखे होंगे, जो लापरवाही की वजह से पूरा डिस्क खराब हो गया था। तो वैसा लापरवाही ना हो, वैसा प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए इसके समय से पहले ही हम लोग ब्रेक डिस्क चेंज कर रहे हैं। कैसे किलो ले तू? ओए स्टीयरिंग काटो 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 और काटो, बस बस। देखिए दोस्तों पहले इसका जो ब्रेक कैलिपर होता है, पिस्टन को पहले दबाना पड़ेगा। चौदह 15 लाए हैं ये, भारत भी है। देखिए दोस्तों ये हमारा ब्रेक पैड अभी तो चलता, लेकिन इसको बदल देने में ही भलाई है, क्योंकि ये जो था अभी गिरने के कगार पे आ गया हुआ था। देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, देखिए दोस्तों इस जगह देखिए ब्रेक पैड का जो लोहा है, ये थोड़ा सा और घिसता तो ब्रेक पैड ही घिस जाता। इधर का ठीक था, लेकिन देखिए दोस्तों ये हमारा ब्रेक पैड TVS। देखिए दोस्तों ये हमारा ब्रेक पैड है TVS कंपनी का, और हम लोग इसको इसमें लगाएंगे।
पैड। देखिए ये हमारा ब्रेक पैड लग गया और इसको हम लोग देखिए हमारा ये ब्रेक पैड लग गया और अब उस तरफ लगाएंगे। देखिए हमारा ब्रेक पैड लग गया। नहीं सीधा करो, पहले ब्रेक मारो, तो ब्रेक मारो 4-5 बार ब्रेक मारो। देखिए दोस्तों हमारा पिस्टन, देखिए ब्रेक कैसे पकड़ता है। देखिए पिस्टन हमारा आ रहा है। मारो और ब्रेक मारो और मारो और मारो मारो, धीरे धीरे मारो, धीरे धीरे मारो। हाँ मारो मारो। देखिए दोस्तों हो गया, टाइट हुआ। मारो, सीधा कर लो, टाइट हो गया। चलो चक्कर लगाओ। तो दोस्तों हमारा इस तरफ का ब्रेक पैड लग गया है। देखिए दोस्तों हमारा चक्का लग गया। गाड़ी है स्कॉर्पियो। वैसे क्या कर रहा है? निकालो जग निकालो। काटो काटो, बस रहने दो। बहुत जाम है इधर। ये दोस्तों हमारा खुल गया हमारा ब्रेक पैड। और देखिए देखिए दोस्तों, जब भी अंदर तरफ हम लोग लगाएंगे तो इसमें पत्ती लगा हुआ होता है। इस पत्ती वाला ब्रेक पैड को हम लोग अंदर की तरफ लगाएंगे। हमारा इधर ब्रेक पैड लग गया पूरा प्रॉपर अच्छे तरह से। और हम लोगों ने जो 12 नंबर बोल्ट जो खोला था कैलिपर पिन का, तो हम लोगों ने तो इधर हम लोगों को खोलना पड़ गया। थोड़ा सा इसका पिस्टन जाम था, इसलिए हम लोग को ब्रेक लेवल खोलना पड़ा। जा करके पिस्टन अंदर हुआ और तब लगा। अब थोड़ा सा एयर निकाल देते हैं। चलो उनको देखिए दोस्तों, हम लोग को एयर निकालना पड़ा है क्योंकि हम लोग ब्रेक निकल इधर खोल चुके थे, तो थोड़ा सा एक और एयर निकालना पड़ेगा। हो गया, दबा के रखो। करो पैडल। और एयर निकल गया दोस्तों, करो पैडल। बहुत से एयर और रखते हैं, करो, दबा के रखो। दबाइले है, करो पैडल। चलो छोड़ दो, छोड़ दो।
बंद कर दो गाड़ी, गाड़ी बंद कर दो, सीधा करो स्टीयरिंग, गाड़ी बंद करो। बस रहने दो। तो दोस्तों हमारा ब्रेक पैड कंप्लीट हो गया लग करके, और यही प्रोसेस है ब्रेक पैड लगाने का। और दोस्तों अगर हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।